दोस्तों आज अपन बात करेंगे सोलविन कोल्ड टैबलेट के बारे में, जो ईपका कंपनी द्वारा बनाई जाती है। और इसके अंदर अपन फार्मूले की बात करें तो इसके अंदर पैरासीटामोल 500, फिनाइलफेरिन 10 mg और क्लोराफेनेमिन 2 mg होता है। ये 10 टैबलेट्स की पैकिंग में आती है, जो सिल्वर कलर की होती है। और इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो 67 रुपीज़ इसकी प्राइस होती है। और इसका काम की बात करें तो प्रभावी रूप से जुकाम के लक्षणों जैसे कि नाक बंद, नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींके आना, जकड़न, ये उसमें राहत दिलाती है। गाढ़े बलगम हो, अगर खांसी है तो इससे वो भी दूर हो जाती है। इससे आप अगर सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो वो भी हो जाता है। और ये कफ निकालने के लिए बहुत ही बेहतरीन दवाई है। जुकाम खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया दवाई है। इसको सुबह शाम खाने के बाद लिया जाता है।